एक जंगल में पीहू नाम की एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। पीहू बहुत ही खूबसूरत तो थी ही, साथ ही उसकी गायकी भी कमाल की थी। वह पूरे जंगल में सबसे मीठा गाना गाती थी। सारे जानवर उसकी मीठी आवाज के दीवाने थे। हर सुबह पीहू पेड़ों पर बैठकर गाती और जंगल खुशी से भर जाता। लेकिन पीहू को घमंड हो गया। उसे लगने लगा कि उससे सुंदर और मीठा कोई नहीं गा सकता। वह दूसरे पक्षियों को गाते हुए सुनकर उनका मजाक उड़ाती। तुम लोगों की तो आवाज ही निकलती है, गाना कहाँ गाते हो? यह कहकर वह उन पर हंसती। एक दिन जंगल में गायन प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। सारे जानवर बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा कि पीहू तो जीत ही लेगी। प्रतियोगिता के दिन पीहू मंच पर खड़ी हो गई। उसने पूरा जोर लगाकर गाया। उसकी आवाज वाकई बहुत सुंदर थी। सब मंत्रमुग्ध थे। लेकिन तभी एक छोटी सी घटना घटी। गाते वक्त पीहू का गले का एक पंख अचानक उड़ गया। बेचारी पीहू घबरा गई। उसकी आवाज लड़खड़ाने लगी। वह ठीक से गा नहीं पा रही थी। पीहू बहुत शर्मिंदा हुई। वह प्रतियोगिता हार गई। प्रतियोगिता खत्म होने के बाद पीहू उदास होकर जंगल में चली गई। वह सोचने लगी कि आखिर हुआ क्या। तभी एक बूढ़े उल्लू ने उसे देखा। पीहू को उदास देखकर उल्लू उसके पास आया और पूछा, पीहू क्या हुआ, तुम इतनी उदास क्यों हो? पीहू ने सारी बात उल्लू को बताई। उल्लू ने पीहू को समझाया, पीहू घमंड कभी अच्छा नहीं होता। तुम्हारी आवाज वाकई बहुत सुंदर है, लेकिन सुंदर गायन के लिए सिर्फ सुंदर आवाज ही काफी नहीं होती। गाते समय सांस लेने का सही तरीका और सुर में तालमेल भी बहुत जरूरी है। उल्लू ने आगे कहा, तुमने दूसरे पंछियों का मजाक उड़ाया, लेकिन उनके गाने से भी बहुत कुछ सीखा जा सकता है। पीहू को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने उल्लू से माफी मांगी और कहा कि वह अब दूसरों का मजाक नहीं उड़ाएगी। उसने उल्लू से सीखने का भी फैसला किया। अगले कुछ दिनों में पीहू ने उल्लू से सांस लेने का सही तरीका सीखा। वह दूसरे पंछियों को भी गाने देती और उनसे भी सीखती। कुछ समय बाद पीहू की गायकी और भी बेहतर हो गई। फिर जंगल में एक और गायन प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। इस बार पीहू ने घमंड नहीं किया। उसने पूरे मन से गाया। उसकी आवाज में पहले से भी ज्यादा मिठास थी। इस बार पीहू ने प्रतियोगिता जीत ली। सब जानवर बहुत खुश हुए। पीहू को भी बहुत खुशी हुई। लेकिन इस बार उसे अपनी जीत पर घमंड नहीं हुआ। उसे खुशी इस बात की हुई कि उसने अपनी गलती सुधारी और दूसरों से सीखकर और भी बेहतर गायिका बनी। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि घमंड कभी अच्छा नहीं होता। दूसरों का सम्मान करना चाहिए और उनसे सीखने की कोशिश करनी चाहिए। Please like and subscribe my channel for more such stories.